हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक्निकल संदीप कीर्ति में। इस वीडियो में आपको एक न्यू कंप्यूटर कैसे असेंबल करना है वो सिखाऊंगा। एक न्यू पीसी कैसे बनाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को टेक्निकल संदीप कीर्ति को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों से शेयर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं पूरे सामान की इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ, इसमें कौन कौन सा सामान लगने वाला है। तो सबसे पहले ये है इसका मदरबोर्ड, दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसका है मदरबोर्ड। उसके बाद नेक्स्ट है, ये है इसका डीवीडी राइटर। तो नेक्स्ट है, ये है हार्ड डिस्क ड्राइव, जिसमें मैं लगाने वाला हूँ। नेक्स्ट है रैम, ये इसकी रैम है। उसके बाद ये है इसका प्रोसेसर, मैं इंटेल का पेंटियम 4 प्रोसेसर ले रहा हूँ। नेक्स्ट है, ये इसका है फ़ैन, जो प्रोसेसर के ऊपर लगता है प्रोसेसर को ठंडा करने के लिए। नेक्स्ट है पावर सप्लाई, ये इसकी पावर सप्लाई है। इसमें सारी सप्लाई यहाँ से ही जाती है, इसको बोलते हैं कैबिनेट। ये है इसका है कैबिनेट, CPU कैबिनेट। तो चलिए तो उसको असेंबल करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मदरबोर्ड में प्रोसेसर को इंस्टॉल करेंगे। प्रोसेसर में एक कट सा है यहाँ पे, ऐसे ही एक कट आपको इस मदरबोर्ड में भी दिखाई देगा। ये यहाँ पर 2 पिन्ने नहीं है। तो नेक्स्ट हम रैम को इंस्टॉल करेंगे। रैम को इंस्टॉल करने से पहले आपको ध्यान देना है कि रैम में एक कट होता है। यहाँ पे देखिए एक कट है, ऐसे ही एक कट मदरबोर्ड में भी होता है रैम स्लॉट में, ये देखिए। तो रैम को इंस्टॉल करने से पहले आपको ध्यान से इसको इंस्टॉल करना है। अगर आप ऐसे इंस्टॉल करेंगे तो ये फिट नहीं बैठेगा, इसलिए ये कट और ये कट दोनों अलग अलग हो जाएंगे। तो इसको ऐसे इंस्टॉल करें। तो नेक्स्ट हम प्रोसेसर के ऊपर फ़ैन को इंस्टॉल करेंगे। ये प्रोसेसर को ठंडा रखता है। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं। और जो फ़ैन की वायर है इसके हम प्लग इन कर देते हैं। ध्यान से देखना है, यहाँ पे एक फ़ैन लिखा हुआ है, उसमें फ़ैन में ही करना है, हल्का सा दबा देना है। तो ये फ़ैन तो मदरबोर्ड को कैबिनेट में अच्छे से लगा देना है।
तो मदरबोर्ड के भी जो नट बोल्ट हैं वो भी लगा देते हैं। तो देखिए रिपीटर लग चुका है और नेक्स्ट हम इसमें लगाएंगे हार्ड डिस्क ड्राइव। ये रही इसकी हार्ड डिस्क, इसको हम इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं। इसको ये प्लग इन करने के लिए यहाँ पे एक स्लॉट दिया गया हुआ, इस स्लॉट को इस स्लॉट से मैच करना है। इससे पूरे ध्यान से लगाना है और हल्का सा प्रेस कर देना है। ये देखिए, फिर वैसे जी स्लॉट है, ये वायर डिविडेटर को लगेगी, बड़ी ध्यान से लगाना है। ये देखिए,
तो नेक्स्ट हम ऑडियो का कनेक्शन करेंगे। तो नेक्स्ट हम HDD LED पावर LED प्लस रीसेट SW पावर SW को कनेक्शन करेंगे। जब CPU सारा असेंबल हो जाए तो उसके बाद हम इसे बंद करेंगे।